अरे बाप रे बाप, इतनी सारी गाड़ियों में से चोर हमारी कौन सी गाड़ी को चुरा कर ले जा रहा है। चलो आओ देखते हैं। लगा है यही गाड़ी चोर चोरी करके ले जा रहा है, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा मुझे देकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। पहले तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मां लिखकर जरूर जाना। अरे भाई, इस गाड़ी का तो पापड़ ही बन गया।